इस पक्षी का वह अंडा जिसे सांप भी नहीं निगल सकता। यह छोटा सा पक्षी अपना घोंसला पतली हल्की पेड़ की डालियों पर बनाता है, इसलिए अपने से भारी किसी भी जीव के लिए बैलेंस बनाकर उस तक पहुंचना मुश्किल होता है। अगर वे पहुंच भी जाते हैं तो पेंडुलिन टिट के लिए एक जाल इंतजार कर रहा होता है। अगर कोई सांप अंदर आ भी जाए तो उसे कोई अंडा नहीं मिलेगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि बड़ा छेद सिर्फ एक नकली एंट्री है। यह एक खास फीचर है जिसे खास तौर पर घुसपैठियों को बेवकूफ बनाने के लिए डिजाइन किया गया है। यह पक्षी एक छोटे सीक्रेट एंट्री से अंडे देता है। इस शानदार आर्किटेक्ट पक्षी के लिए इस वीडियो को लाइक करना न भूलें।